आपण मैंने तो जानी माने वी आर टेकिंग strenuous steps regarding forex and liquor items, then गंजा आइटम्स ये सब जिनस आमर ए स्ट्रिंजेंटली माने एक्शन चलुची आपण मैंने समस्त जानी एवं फ्रॉम टाइम टू टाइम वी आर आल्सो गिविंग इनफॉरमेशन टू यू माने ऑल आज दिन 1 बजे आड़े आमर सदर पुलिस स्टेशन आमर रेगुलर जमी पेट्रोलिंग चले डे पेट्रोलिंग टाइम रे तांको पाखे इनफॉरमेशन मिलला इनफॉरमेशन आसला जे बेहरा पाखे जो अच्छी आमर फुटबॉल फील्डा से जगह किसी लोक माने जो तांकर 4 व्हीलर व्हीकल रे कोरेक्स विनरेक्स कफ सिरप जोटा आम कहुच्छी कोरेक्स से माने आणिक अच्छा फील्ड पाखे एंड से खबर पाइला आमर सडनली आमर चढ़ाऊ कराला माने एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट एवं जो आमर इंडिपेंडेंट विटनेसेस मान को लेकर आमर चढ़ाऊ कराला एवं चढ़ाऊ टाइम रे आमर 960टा विनरेक्स कफ सिरप जबत कराई कैश ऑफ रुपीज 2,60,000 गोटे मारुति सुजुकी इको व्हीकल गोटे मारुति सुजुकी नेक्सा बोलेनो देन गोटे मारुति स्विफ्ट डिजायर व्हीकल गोटे हीरो होंडा सिटी व्हीकल गोटे महिंद्रा बोलेरो मैक्स पिकअप गोटे महिंद्रा बोलेरो गाड़ी आ गोटे होंडा साइन मोटरसाइकिल गोटे होंडा स्प्लेंडर मोटरसाइकिल आ गोटे टीवीएस जुपिटर जेडएक्स स्कूटर आउ 12टा मोबाइल हैंडसेट आमर एतकी जबत कराई एंड से जगह आमर 7 जन एक्यूज को आम ऑलरेडी अरेस्ट कर सारीचु एंड वी आर ऑल्सो इन्वेस्टिगेटिंग रिगार्डिंग द इनवॉल्वमेंट ऑफ अदर एक्यूज पर्सन एंड ता भितर जो बाकी मानकर जार माने आसीबो इनवॉल्वमेंट दे विल बी अरेस्टेड मो कहवा कथा है से जगह जी लोक थे आम ड्यूरिंग रेड बहुत लोक पलि ठीक अच्छे तो ता भर आम ऑलरेडी 7 जन यहाँ एवं प्रिलिमिनारी आम जहाँ जाना पाचु जे माने एक्यूज पर्सन्स गुड़ाक गाइसलेट किसी अच्छा गाइसलेट एरिया तापर आम रूराल थाना एरिया तापर आमर जो तेंतेल टिकरा बोली गोटे गाँव अच्छे आम सदर पीएस एरिया तो कंबाइनली माने एक्यूज गुड़ाक अच्छा मोस्टली 2-3 जन अच्छा गाइसलेट एंड यहाँ आमर रायपुर साइड रू आमर सप्लाय होगाटा आम एपर्यंत आम जापर किसी माने आभास आसूँ एंड इन्वेस्टिगेशन इज ऑन सर अनेक समय कलेज जबत करछन पुलिस किंतु किंगपिन किए ता पाखु पहुंचवा पे आगामी दिन पुलिस कोन एक्शन आमर किंगपिन कथा जोटा आपन कहउछंती माने मोस्ट ऑफ द केसेस रे आमर प्राय मैक्सिमम अरेस्ट ही जाउची ठीक अछि आमर जेतेले आमे प्रिलिमिनरी स्टेज रे आमर जो माने फर्स्टली आमर जो प्रेस मीट ता करूचे से टाइम रे माने गोटे सेंसेशन अलगा रहउची देन दी माने से भितर इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट माने हो ना बट लेटर पीरियड रे आमर इन्वेस्टिगेशन जेहेतु ऑन था तो लेटर पीरियड रे अरेस्ट होचंदी किंगपिन माने भी अरेस्ट होचंदी एंड एई केस रे भी आपको आगामी दिन रे आमर इन्वेस्टिगेशन चलिबो एंड अकॉर्डिंगली दी किंग माने मास्टरमाइंड विल बी अरेस्टेड